हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा YouTube चैनल पर नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों मैं आ चुका हूँ इरशाद गोट फार्म जो बेस्ड है रांची झारखंड में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर इरशाद जी है। रिक्वेस्ट आई कि एक घर पाला जानवर अवेलेबल है फॉर सेल। सिरोही नस्ल का खस्सी अवेलेबल है इनके पास में। वीडियो में जो आप देख रहे हैं, चलिए इनके रिलेटेड जानकारी आपको सबसे पहले दे। नस्ल इसका सिरोही है, खस्सी है, सिर्फ 2 दांत का है और 12 मंथ सिर्फ इसका उम्र है। एज काफ़ी कम है, ग्रोथ इसमें काफ़ी ज़्यादा बाकी है। वेट इसका 55 kg है और भी ज़्यादा ग्रोथ इसका बाकी है अभी। हाइट वाइज देखिए दोस्तों 36 इंच का है, जो कि अच्छा हाइट माना जाता है। सिर्फ इसका 12 मंथ है। कॉस्ट इसका रखा गया है 18,000 रुपीज़। अब इसमें निगोशिएबल वो करेंगे कि नहीं, आप नंबर पे कॉल कीजिए, उनसे कंसल्ट कीजिए और इनके रिलेटेड जो भी जानकारी है वो हासिल कीजिए। हेल्थ वाइज ये काफ़ी हेल्दी जानवर है। घर पाला जानवर आपको मिल रहा है, घर बैठे आप सिर्फ बुकिंग नंबर पर कॉल कीजिए। और दोस्तों देखिए कलर वाइज भी काफ़ी शानदार है। ये इस कलर का डिमांड मार्केट में काफ़ी ज़्यादा है और जब आप मार्केट में जाएंगे इस नस्ल की खस्सी परचेस करने के लिए तो मोस्ट प्रॉब्ली घर पाला जानवर आपको नहीं मिलेगा। ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है इनके फार्म में। बुकिंग नंबर स्क्रीन पर है। एंड वन मोर थिंग मैं कहना चाहूँगा कि कमेंट बॉक्स में जो आप रिप्लाई करते हैं उससे बेहतर आप कमेंट्स तो कीजिए, मगर आप दिए हुए नंबर पर तुरंत कॉल कीजिए। किसी भी रिलेटेड को क्वेरी, आपको जो भी डाउट है आप कॉल कीजिए, सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। सो दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं एंड करता हूँ। बहुत जल्द इरशाद गोट फार्म के साथ में मैं चौथा वीडियो बनाऊंगा। सो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर, लव यू, बाय फॉर नाउ।